सब्जेक्ट बायोलॉजी स्टैंडर्ड 11 चैप्टर नंबर 8 सेल द स्ट्रक्चर ऑफ सॉरी द यूनिट ऑफ लाइफ. सो वी आर ऑलरेडी कंप्लीटेड द सेल थियरी दैट गिव्स अस बेसिक थिंग्स टू अंडरस्टैंड अबाउट सेल. सो टुडे वी आर स्टार्टिंग विथ an overview of cell. आज हम cell का overview करेंगे. So an overview of cell, we understanding the basic how to understand the cell. So we take first out the overview of a basic cell. In that, let us we study about the basicity in a laboratory to understand, to see the cell. So we take out the two type of cells. One is a you commonly know onion peel off. जो ऑनियन होती है उसका अपर लेयर लिया जाता है, पील ऑफ लिया जाता है, दैट प्लेस इन अ माइक्रोस्कोप, दैट प्लेस इन अ माइक्रोस्कोप, देन वी फाइंड दिस पील ऑफ वी टेक एज अ प्लांट सेल. ये पील ऑफ को हम प्लांट सेल के तौर पर लेते हैं कि जो ऑनियन होती है उसका जो पील ऑफ निकालते हैं एंड दैट कीप इन अ माइक्रोस्कोप. Okay, as a plant cell, and if we are observing that, then we will be fine. Such a type of arrangement of cells. While we examine this onion peel off in a microscope, we see the line by line cells. But if we see precisely, that will be fine cell wall at outer membrane or outermost membrane. And secondly, we find the plasma membrane. So onion peel of cell we are taken out as a plant cell. जब उसको examine करते हैं, ऐसे line by line cell arranged होते हैं. While as a animal cell, we are taking the human cheek cells. So please keep in mind, while you see the plant cell, we are using the safranin as a stain, is a basic plant stain. Safranin is a stain that are used to stain onion peel cells. जो plant cell है उसको safranin से stain किया जाता है तो pinkish color के appear होते हैं. While animal cell का जो basic staining system है, the human cheek cell, that stain by methylene. जनरली मिथिनिल ब्लू वो प्लांट्स एनिमल सेल को स्टेन करने के लिए बेसिक एक तरह का स्टेन है, कॉमन स्टेन है. तो दिस इज स्टेन बाय हम क्या लेते हैं एनिमल सेल ऑब्जर्व करने के लिए. जनरली हम ह्यूमन चीक जो गाल के चीक के जो सेल होते हैं वो लेते हैं और उसको स्टेन करते हैं मिथिनिल ब्लू से. वी आर स्टेनिंग बाय मिथिनिल ब्लू.
So it is appear like that, bluish color. It appear as a such a large cells. But here the outermost boundary or the first boundary is directly plasma membrane. इसकी सबसे बाहर की जो परत होती है वो सीधी प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है, अनलाइक प्लांट्स, बिकॉज प्लांट्स आर हैविंग द आउटर मोस्ट बाउंड्री इज अ सेल एंड इनर बाउंड्री इज अ प्लाज्मा मेम्ब्रेन. सो दिस इज द बेसिक. लेट अस वी टॉक अबाउट एन ओवरव्यू ऑफ अ सेल. ये तो जनरल बात हुई कि कोई भी जब हम प्राइमरी एग्जामिन करते हैं उसमें ये दो तरह के सेल्स लेते हैं. For onion peel off is used as a plant cell and cheek cell, human cheek cell is taken out animal cells. इसको saffroninsis stain किया जाता है, उसको methylinosis stain किया जाता है. Now let us start with an overview of a cell. Apart from इससे हमको क्या समझ में आया कि जो plant and animal cell का basic difference समझ में आया usually. कि जो प्लांट सेल है उसमें आउटर मोस्ट बाउंड्री सेल वॉल होती है, उसके बाद सेल मेम्ब्रेन होता है. एनिमल सेल में डायरेक्टली प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है. अपार्ट दैट एन ओवरव्यू ऑफ द सेल, लेट अस वी टॉक अबाउट न्यूक्लियस. न्यूक्लियस इज वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ ईच एंड एवरी सेल. जैसे हमारा सारा कंट्रोल, जो बॉडी का सारा कंट्रोल है वो ब्रेन या तो एंडोक्राइन सिस्टम से होता है, हॉर्मोनल सिस्टम से होता है, वैसे सेल के सारी फंक्शनैलिटीज दैट कंट्रोल बाय जीन्स, बाय जेनेटिक मटेरियल. तो वो जेनेटिक मटेरियल कहां पाया जाता है? न्यूक्लियस में पाया जाता है. सो न्यूक्लियस इज वेरी इंपॉर्टेंट. एज वी टॉक अबाउट द न्यूक्लियस, बेस्ड ऑन न्यूक्लियस we classify the cell into two types. Prokaryotic cell and eukaryotic cell. What is the meaning of the prokaryota? Karyota means nucleus. Pro मतलब primitive type of nucleus. U मतलब karyotic मतलब nucleus. U मतलब well developed nucleus. अब इसको थोड़ा understand करते हैं कि what is prokaryotic cell and what is eukaryotic cell. Then after I will give the example. Then I will start with the prokaryotic and eukaryotic cells. Now let's we talk about what is prokaryotic cell first. So in such a cell, the nuclear membrane absent. Nuclear membrane is absent. So such a cell is called prokaryotic cell. कि ऐसे सेल होते हैं जिसमें जेनेटिक मटेरियल के ऊपर कोई भी तरह का न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता नहीं है, डायरेक्टली जेनेटिक मटेरियल होता है. और ऐसे न्यूक्लियस को हम जनरली क्या वर्ड करते हैं? दैट इज कॉल्ड न्यूक्लिया. दिस इज कॉल्ड न्यूक्लिया. फिर से बता दूं कि न्यूक्लियर न्यूक्लियस विदाउट न्यूक्लियर मेम्ब्रेन दैट इज कॉल्ड प्रोकैरियोटिक सेल एंड सच अ न्यूक्लियस, उसका प्रिमिटिव वर्ड है न्यूक्लिया.
Now eukaryotic cell we talk about, the nucleus is well developed. With nuclear envelope or nuclear membrane. So such a nucleus found in cell, so such a cell is called eukaryotic cell. So this is genetic material. DNA. This is nuclear membrane. So such a structure is called nucleus, and such a nucleus is found, such a cell is called eukaryotic cell. तो बेसिकली डिफरेंस हो गया, प्रोकैरियोटिक सेल मतलब डायरेक्टली न्यूक्लियर में जेनेटिक मटेरियल होता है तो न्यूक्लियाई कहते हैं, दैट इज फाउंड इन द प्रोकैरियोटिक सेल्स. इन यूकैरियोटिक सेल द न्यूक्लियस इज वेल डेवलप्ड विद न्यूक्लियर मेम्ब्रेन. तो सच अ स्ट्रक्चर इज कॉल्ड न्यूक्लियस एंड सच अ सेल इज कॉल्ड यूकैरियोटिक सेल. नाउ बिसाइड दिस टू टाइप ऑफ सेल इज ऑल्सो क्लासिफाइड. नाउ वी टॉक अबाउट द साइटोप्लाज्म. तो साइटोप्लाज्म is another, take out the view. Cytoplasm, how we can be define the cytoplasm over here? The cytoplasm is nothing but we talk about, for example, this is cell, ये एक तरह का cell है, इसमें हम कहते हैं कि plasma membrane. And I am talking about this is nucleus. Okay. Nucleus or plasma membrane, या तो cell हो या तो cell envelope को minus कर दो, nucleus को minus कर दो, बाकी जो भी सारी चीज यहाँ पर बचती है, this whole content, whole fluid filled content, that is called cytoplasm. ये मैंने समझा है, बाकी उसकी डेफिनेशन करना इतना सीधा बात नहीं है, लेकिन डेफिनेशन इससे हो सकती है, इसी चीज है कि भी प्लाज्मा मेम्ब्रेन यू जस्ट डिफाइन व्हाट इज साइटोप्लाज्म, देन यू कैन बी इजीली डिफाइन इट के अदर देन सेल एनवेलप्स एंड न्यूक्लियस द रेस्ट ऑफ द फ्लूइड फिल्ड कंटेन of a cell, that is called cytoplasm. So what is present into cytoplasm first? So cytoplasm, generally it is consists of fluid. After the fluid, the cytoplasm is also consists the organelles. It also consists the organelles. अब organelles के बारे में आपने आपके जो previous classes हैं उसमें आपने समझा है कि भी माइटोकॉन्ड्रिया है, रिबोसोम्स है, फिर गोल्गी बॉडी है, दिस आर द ऑर्गेनल्स. बट ऑर्गेनल्स कैन ऑल्सो क्लासिफाइड इनटू टू, मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स एंड नॉन मेम्ब्रेनल. तो दो तरह की ऑर्गेनल्स होती है, मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स एंड नॉन मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स और नॉन मेम्ब्रेनल ऑर्गेनल्स. लेट अस
discuss about the basic difference between the membrane bound organelles and non-membrane bound organelles. And its example, let's be taken out. फिर उसमें इसमें क्या फर्क है वो भी समझेंगे. एंड कंप्लीट डेफिनेशन लेट्स वी गिव अबाउट प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक सेल. नाउ मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल फॉर एग्जांपल माइटोकॉन्ड्रिया. सो माइटोकॉन्ड्रिया ऐसी ऑर्गेनल है. माइटोकॉन्ड्रिया इज कवर्ड बाय इट्स ओन एनवेलप और मेम्ब्रेन. ओके, सो इजी दोज ऑर्गेनल्स व्हिच हैविंग देयर ओन एनवेलप्स, ओन मेम्ब्रेन्स, ओन वॉल्स, दैट इज कॉल्ड मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स. Those organelles, they lack their envelope or without membrane, that is called non-membranal organelles. And these organelles, we can give example, we give like ribosomes. This is the ribosomes. Ribosome lacks the lacks the envelope or no any membrane. Ribosome mein koi membrane hota नहीं है. इसके अलावा राइबोसोम प्रेजेंट इन उसके बारे में थोड़ी बाद में बात करते हैं, लेकिन ये जनरली मेम्ब्रेनल नॉन मेम्ब्रेनल ऑर्गेनल्स की बात है. अब नाउ व्हाट इज द इंपैक्ट ऑफ देयर मेम्ब्रेनल एंड नॉन मेम्ब्रेनल ऑर्गेनल्स का इससे कोई ताल्लुक है कि नहीं वो आगे हम देख रहे हैं. ओके, सो मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स, दोज ऑर्गेनल्स वेयर हैविंग देयर ओन मेम्ब्रेन और एनवेलप, दैट इज कॉल्ड मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स. That is present within the cytoplasm, otherwise the fluid and other content is also present. Non-membranal organelles, example is ribosomes, and another example is centriole. That is only found in the animal cell, and it is absent into plants. While membrane bound organelles, example, let us we talk about mitochondria, membrane bound, Golgi complex, membrane bound, endoplasmic reticulum, membrane bound, vacuoles, membrane bound. तो ये सारी organelles क्या है, उसके अपने ही membrane, इसलिए इसको membrane bound में हम cover करते हैं. अब totally define करेंगे what is prokaryotic cell and what is यूकैरियोटिक. सो ना जनरली सेल कैन बी क्लासिफाइड इनटू टू, प्रोकैरियोटिक सेल एंड यूकैरियोटिक सेल. नाउ कंप्लीट डेफिनेशन एंड एग्जांपल आप दे सकते हैं, क्योंकि हमने पढ़ा है कि भी प्रोकैरियोटिक क्या होता है, साइटोप्लाज्म में हमने देखा कि ऑर्गेनल्स क्या होते हैं, तो अभी इसकी डेफिनेशन बहुत इजीली हम दे सकते हैं कि व्हाट इज प्रोकैरियोटिक सेल. द सेल विदाउट सॉरी द सेल व्हिच लैक मेम्ब्रेन बाउंड organelles and nucleus without nuclear membrane. So such a cell is called prokaryotic cell. ये पूरी complete definition है prokaryotic cell के. cell lacks the membrane bound organelles.
मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल का मतलब होता है कि माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्गी बॉडी, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, सच अ वैक्यूल, सच अ मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स आर एब्सेंट। बट दैट इज नॉट मीन दैट कि नॉन मेम्ब्रेन एक ऑर्गेनल्स होती है, ऐसा ही नहीं कि नहीं होता। रिबोसोम्स ये कॉमन है, दैट इज प्रेजेंट इन टू बोथ सेल्स, प्रोकैरियोटिक सेल एंड यूकैरियोटिक सेल, रिबोसोम दोनों में होते हैं। ओके, तो लेट अस टॉक अबाउट एग्जांपल्स ऑफ दैट। तो एग्जांपल्स वी कॉल्ड अबाउट माइकोप्लाज्मास, PPLO, प्लूरो न्यूमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म, बैक्टीरिया, एक्सेट्रा। सो दीज आर द एग्जाम्पल ऑफ प्रोकैरियोटिक सेल्स, माइकोप्लाज्मास, PPLO, प्लूरो न्यूमोनिया लाइक ऑर्गेनिजम्स, बैक्टेरिया, दीज आर द नथिंग बट वी टॉक अबाउट प्रोकैरियोटिक सेल, कि एक ऐसे सेल है जिसके अंदर मेम्ब्रेनल ऑर्गेनल्स और न्यूक्लियस विदाउट न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है, मतलब प्रिमिटिव टाइप ऑफ न्यूक्लियस होता है। नाउ यूकैरियोटिक सेल वी टॉक अबाउट, इसी सीधी उल्टी डेफिनेशन आप कर डालो, इसमें जो नहीं है उसमें है। तो सेल विथ मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स, that doesn't mean that they don't have the non-membranous organelles, they have also non-membranous organelles, wo to dono mein hota hai jo ribosome hai। the membrane bound organelles like mitochondria, golgi body, endoplasmic reticulum, chloroplast, there are the so on. I'm here my duties. Okay, and nucleus with nuclear membrane, nucleus with nuclear membrane, so such a kind of cell is called eukaryotic cell, well developed cell. And here we take example in general calculate animal cell and plant cell. Plant and animal cell majority sare eukaryotic well developed cells hote hain. Ab cell ka thoda overview mein aur jaate hain, thodi kuch informative new informations lete hain. Let us we talk about the first size of cell. So we find the different type of cells. We can see the naked eye, also we can not see the naked eye. Do continues. पहले तो आपने यही सुना होगा कि the cell group को ऐसे define किया होगा कि इधर it is a too small that we cannot see to our naked eyes. हम अपनी खुली आंखों से नहीं देख सकते, लेकिन it is not true in all the cases. The size of cells can be varies. The bigger size cell and smaller size cell. The smallest cells are mycoplasmas. Mycoplasma सबसे small cells होते हैं, around 0.3 micrometer. ये सबसे छोटे cell. तो obvious है इसको देखने के लिए किसकी जरूरत पड़ सकती है? 100% microscope की जरूरत पड़ेगी। तो स्मॉलेस्ट की बात हो गई, तो नाउ लार्जेस्ट सेल की बात। लार्जेस्ट सेल में इंक्लूड है ऑस्ट्रिच है। ऑस्ट्रिच है, इसकी साइज में सीधी सर बता दूं कि ये जनरली एक कोकोनट, कोकोनट जितना होता है, इतना बड़ा सा। एग इज आल्सो लार्ज, बट एस्ट्रिच ऑस्ट्रिच है इज अ लार्जेस्ट। Now there are the ranges of size of cell. For example, bacterial cell,
Bacterial cells are very strong, 3 to 5 micrometers. Micron means 10 raised to minus 6, that you all know. 1 micro equals to 10 raised to minus 6 meters in the hole. So these are the examples of that. Now different shapes of the cells. Now shape ki hum jab baat karte hain, so there are the plenty different type of cells we can be formed. For example, RBCs, red blood cells. It's like button. कैसे होते हैं? Button. But button तो नहीं है. We call out is a round and barring concave. ये कैसे होते हैं? Round and bar concave. While we talk about WBCs मतलब white blood cells, ये कैसे होते हैं? These are the irregular cells. कैसे होते हैं? Macrophages. तो ये कैसे होते हैं? कैसे से क्यों होते हैं? Irregular. Let's talk about mesophyll cells. The cells present into the जो deep होता है उसके बीच में जो cells होते हैं upper and lower epidermis को minus करते हैं, जो बीच में cell होते हैं leaf में, उसको mesophyll cell कहते हैं. And that consists in these type of cells: anode or oval. Okay, nerve cells. Nerve cells we find it is like astrils. Long hote hain, it's the longest cells. And also इस सेल हैविंग द एस्टर्स, उसमें तो जैसे रेज निकलती हो ऐसे शेप की, तो दे वेरी इज नॉट सेम, राउंड, ओवल, पॉलीगोनल, बाइकॉनवे, राउंड, लॉन्ग, इलोंगेटेड, सिलिंड्रिकल, लगभग सारे तरह के सेल्स हमको देखने को मिलते हैं. सो दिस इज द होल ओवरव्यू ऑफ द सेल्स. जनरली animal and plant cells, there is ranging between the 10 to 15 micrometer, while RBC also ranging about 0.7 micrometer. So it's when तो overview में cell छोटे से छोटा और बड़े से बड़े cells भी up to certain meters भी हो सकते हैं. Shape में they are the different type of cells. So today we complete the overview of cell. In that we study about the complete overview of cell. कि cell को study करने के लिए तीन चीजों में divide करते हैं. उसका nucleus देखा जाता है, cytoplasm में उसका structureization देखा जाता है, and जो boundaries वो. उसके बाद decide होता है कि based on organelle and nucleus, the cell can be classified into two, prokaryotic and eukaryotic. उसके अलावा द वैरायटी ऑफ सेल की हम बात करें तो सेल हैज अ डिफरेंट टाइप ऑफ शेप, साइज एंड देयर आर द प्लेंटी ऑफ वैरायटी. सो इन नेक्स्ट क्लासेस वी कैन बी स्टार्ट विद अ कंप्लीट स्टडी विद टू टाइप ऑफ सेल. फर्स्ट वी स्टडी द होल द स्ट्रक्चराइजेशन ऑफ प्रोकैरियोटिक सेल्स एंड देयर स्ट्रक्चर्स, their variety of cells. Then after we'll be start with the plant and we give the comparison account about the plant cell and animal cell in eukaryote.